मुश्किलों से जो डरते हैं वो जलीले खार होते हैं। बदल दे जो वक्त की तकदीर वो खुददार होते हैं। हजारों डूबते हैं नाव खुदाओं के भरोसे, लेकिन जो खुद चप्पू चलाते हैं वही अक्सर पार होते हैं। हेलो एवरीवन, माई सेल्फ बलवीर सिंह। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ एक नई वीडियो जिसमें टाइपिंग टेस्ट के बारे में आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी मिल जाएगी कि टाइपिंग टेस्ट के क्या रूल हैं और किस प्रकार से जो है एक वर्ड काउंट होता है, कितने स्ट्रोक्स मारेंगे तभी एक वर्ड जो है आपका काउंट होगा, कितनी कीज आपको प्रेस करनी पड़ेंगी। तो चलिए आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दें। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी की बम्पर जो वैकेंसीज हैं वो निकली है एचपीएसएससी हमीरपुर में, जैसे कि आप सभी को मालूम है। और क्लरिकल की भी नई जो वैकेंसीज हैं वो भी आई हैं। और उसके लिए सबसे जो इम्पोर्टेंट है ये जॉब लेने के लिए वो होती है टाइपिंग। आप सभी को मालूम है, अगर टाइपिंग जो है जिसको आ जाती है तो वो जो है इस टेस्ट में पीछे नहीं रह सकता। उसकी सिलेक्शन जो है वो लगभग तय है, क्योंकि इसका जो एग्ज़ाम है अगर आप 80-90% मार्क्स भी ले लेते हैं मान लो, लेकिन अगर आपकी टाइपिंग टेस्ट जो है क्वालिफाई नहीं होता है तो आपकी सिलेक्शन नहीं हो सकती, क्योंकि टाइपिंग जो है वो कंपलसरी है। तो इसलिए अभी से जो है टाइपिंग प्रैक्टिस आप धीरे धीरे शुरू कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जो टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए आपको हिंदी या इंग्लिश, दो लैंग्वेज में से एक चूज करनी होती है। दोनों में कंपलसरी नहीं है। अगर हिंदी में आपने टाइपिंग करनी है तो उसके लिए 25 वर्ड्स जो है पर मिनट टाइप करने होते हैं। अगर इंग्लिश में करते हैं आप तो उसमें 30 वर्ड्स पर मिनट आपने टाइप करने होते हैं। तो दोनों में से एक जो है ऑप्शन है आपके पास, या तो हिंदी करो या इंग्लिश। लेकिन मैक्सिमम जो अभ्यर्थी हैं वो इंग्लिश को ही चूज करते हैं। इंग्लिश में 30 वर्ड्स पर मिनट आपको टाइप करने होते हैं। अब काउंटिंग कैसे की जाती है इसकी, कि कितने स्ट्रोक आप मारेंगे, कितने कीज आप प्रेस करेंगे तभी एक वर्ड काउंट होगा। अब जैसे मान लो इंग्लिश का एक वर्ड है एट, AT एट या IT इट, लेकिन जो टाइपिंग है, टाइपिंग में इसको एक वर्ड नहीं गिना जाता है। टाइपिंग में वर्ड बनता है 5 स्ट्रोक को काउंट करके। 5 कीज आप प्रेस करेंगे तभी एक वर्ड जो है गिना जाएगा। 1 2 3 4 एंड 5। ठीक है, तो ये 5 जब स्ट्रोक आप टाइप करेंगे तभी इसका एक वर्ड जो है गिना जाता है। उसमें जो स्पेस है, स्पेस बटन जो है वो भी इंक्लूड किया जाता है। अगर आपने लिखा मान लो KNOW नो, 4 स्ट्रोक हो गए आपके, और 5वां आपने स्पेस प्रेस बटन किया तो ये आपका एक वर्ड जो है काउंट हो जाता है इसमें। और एग्जाम्पल के लिए मान लो एक वर्ड ले लेते हैं हम, जैसे आपने ले लिया मान लो चंडीगढ़, CHANDIGARH, चंडीगढ़। तो इंग्लिश में तो ये है एक वर्ड, लेकिन टाइपिंग में जो है ये एक वर्ड नहीं काउंट किया जाता है। कैसे किया जाता है इसको आप काउंट कैसे कर सकते हैं? CHAND, ठीक है। तो ये हो गए आपके 1 2 3 एंड 4 एंड 5। ठीक है, तो यहाँ तक आपके आ गए 5 स्ट्रोक्स, यानी 5 कीज जो है आपने प्रेस कर दिए कीबोर्ड पर, तो उसका एक वर्ड जो गिना जाएगा। अब IGARH, ये 5 स्ट्रोक हो गए। अब ये जो है 1 वर्ड जो है आपको
काउंट किया जाएगा ये, ठीक है। तो चंडीगढ़ जो है ये क्या बन गया आपका, 2 वर्ड हो गया, आपने 2 वर्ड जो है वो टाइप कर लिए हैं, ठीक है। एक नहीं हुआ चंडीगढ़, ये 2 हो गए, क्योंकि 5 स्ट्रोक को मिला करके एक वर्ड काउंट किया जाता है टाइपिंग टेस्ट में, ठीक है। ये तो आपको अंडरस्टैंड हो गया होगा, क्योंकि आप हमारे ये जो डाउट है ये क्लियर होना जरूरी है टाइपिंग टेस्ट के लिए। और जो नेक्स्ट है, आपके जो उंगलियों का ढांचा है वो किस प्रकार से रहना चाहिए, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगा। आपने जो होम कीज हैं, होम कीज जो बीच की रो होती है ASDF की, उसे होम कीज कहा जाता है। आप कीबोर्ड पर ध्यान से देख रहे होंगे, ये हमारा कीबोर्ड है। सबसे ऊपर जो हमारी रहती है वो फंक्शनिंग कीज रहती हैं। जिन्होंने कंप्यूटर कोर्स किया होगा उनको पता होगा। और जो न्यूमेरिकल कीज हैं, नंबर कीज भी आप इनको बोलते हैं। और उसके बाद जो हमारी ये रो है अपर कीज, और जो सेंटर में रो है इसको होम कीज जो है होम रोज कहा जाता है। और नेक्स्ट जो है बॉटम रो है। और होम रो में जो होम कीज हैं वो हैं ASDF, ठीक है। इन पर जो लेफ्ट की 4 उंगली रहती हैं और राइट की 4 उंगली रहती हैं JKL सेमीकोलन पर, ठीक है, 4। और बीच में 2 GH जो हमारी कीज रहती हैं वो खाली रहती हैं, तो इनको कहते हैं होम कीज, ASDF और JKL सेमीकोलन, ठीक है। अब इसके अलावा हम विस्तार से जानेंगे। ये देखिए ASDF पर हमारी जो उंगलियां हैं, छोटी उंगली, फिर जो, ठीक है, दूसरी उंगली आ गई हमारी SDF पर, और GH जो है सेंटर में रहता है, JKL और सेमीकोलन, इस तरह से ये हमारी इनको कहते हैं होम कीज। क्या कहते हैं इनको, होम कीज। क्योंकि जहां पर भी हम टाइपिंग करेंगे फिर जो हमारी उंगलियां हैं, फिंगर्स जो हैं, वो होम की पर आ जाती हैं, ठीक है। और जो आगे है, हमें इस प्रकार से अभ्यास करना है कि हमारी जो उंगलियां हैं वो होम की पर रहेंगी और हमें कैसे चलना है, ठीक है। जो टाइपिंग में है वो हम सीधे ऊपर नहीं चलते ऐसे कि एक उंगली सीधी ऊपर ले जाएंगे, उसमें हम इटैलिक इस तरह से चलते हैं, ठीक है। ये देखो, ये इस प्रकार से, ठीक है, ये साइड में चलते हैं, ठीक है, तिरछा होकर के। और जैसे मान लो हम मध्य उंगली से जो हमारी वो D पर रहती है, ASDF जो होम कीज मैंने बताई थी D पर रहती है, तो ये ऊपर टाइप करेगी ऊपर की कीज को, अपर कीज जो रो है E में, और ऊपर ये 3 पर जाएगी और नीचे C में आएगी। उसी प्रकार जो हमारे राइट हैंड की मध्य उंगली है वो K पर रहती है होम कीज में, और नीचे वो लेस देन को टाइप करेगी और कॉमा को टाइप करेगी और ऊपर करेगी I को, और जो हमारी नंबर की कीज हैं उसमें 8 को वो प्रेस करेगी, ठीक है। तो इस प्रकार से हम उंगलियों के माध्यम से ऊपर नीचे प्रैक्टिस करेंगे। और जो लेटर्स हैं वो हमने इस प्रकार से याद रखना है कि हमारी जो उंगलियां हैं वो उंगलियां उन लेटर्स को कैसे टाइप करें, वो हमें याद रखना होगा कि हमारी जो छोटी उंगली है वो 1 को प्रेस करेगी, Q को, A को, और जो हमारी शिफ्ट एंड कंट्रोल की है, ठीक है। और मान लो हमने कैपिटल में K लिखना है, तो जो हमारे लेफ्ट हैंड है उसकी जो छोटी उंगली है उससे हमने शिफ्ट की जो है प्रेस करके रखनी है, और जो मध्य उंगली है राइट हैंड की हमारे उससे K को हमने प्रेस करना है, तो वो कैपिटल लेटर में लिखेगी, ठीक है। तो और टाइपिंग टेस्ट में क्या होता है, हमारी जो 9 उंगलियां हैं सिर्फ वही काम करती है। जो हमारी 10वीं उंगली है यानी लेफ्ट हैंड के जो अंगूठा है वो कोई भी काम नहीं करता टाइपिंग में, और जो राइट हैंड का अंगूठा है वो सिर्फ स्पेस बार को ही प्रेस करता है। तो जितनी प्रैक्टिस करेंगे हम उतना
बेझिझक जो है टाइपिंग कर पाएंगे, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट रहता है क्लरिकल में सिलेक्शन के लिए, JOAIT की सिलेक्शन के लिए। तो इस प्रकार से हम जो है एक ढांचा बनाना है अपनी उंगलियों का कि किस प्रकार से जो है हमने कौन सी उंगली से कौन सी कीज जो है प्रेस करनी है। दोस्तों ये देखिए, हम बाकी चीज़ों को हटा दें इसमें से, नंबरिंग कीज या जो भी अलग अलग कीज हैं, सिर्फ हम जो अल्फ़ाबेट्स हैं और जो इस रो में हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है उनको ही हम यहाँ पर रखें। ठीक है, इस हिसाब से जो है हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर मान लो हमारे पास लैपटॉप नहीं है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, अगर जिसका फ़ोन जो है OTG सपोर्ट करता है उसके लिए हम OTG एक मार्केट में मिल जाएगा, उसको कनेक्ट करेंगे मोबाइल के साथ और उसको कीबोर्ड के साथ लगाएंगे, तो वो जो है आपका कीबोर्ड मोबाइल से कनेक्ट हो जाएगा और आप गूगल पर सर्च करके ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट या और भी कई सारे प्रैक्टिसेस कर सकते हैं। इसके लिए आपको जो है ये चेक करना होगा कि आपके फ़ोन में जो है OTG का ऑप्शन है या नहीं है, क्योंकि आजकल तो मैक्सिमम सारे जितने भी फ़ोन्स आ रहे हैं उसमें OTG का ऑप्शन मिलता है। तो उसके लिए आपको इस प्रकार की एक वायर जो है वो मिलेगी बाज़ार में, और एक साइड जो है इसका सिरा ये आप मोबाइल के साथ कनेक्ट करेंगे और दूसरा ये USB कीबोर्ड के साथ कनेक्ट करेंगे, तो आपका जो कीबोर्ड है वो मोबाइल के साथ जुड़ जाएगा। लेकिन ये ध्यान रहे कि आपका जो मोबाइल है वो OTG सपोर्टेड होना चाहिए। तो आपको कंप्यूटर या लैपटॉप खरीदने की आवश्यकता नहीं है अगर आपके पास एंड्रॉयड स्मार्टफोन है। तो दोस्तों ये थी टाइपिंग टेस्ट के बारे में जानकारी। आई होप कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई यूट्यूब चैनल। मैं आगे भी कोशिश करूँगा कि इस प्रकार की जो और भी जानकारी होगी आपके साथ जो है वो शेयर कर दी जाएगी। प्लीज़ इस वीडियो को आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बाकी जो फ्रेंड्स हैं आपके उनको भी इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो सके। थैंक यू वेरी मच।